सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। फिर स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। आज के लिए में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास भी एक आईफोन है और आईफोन के अंदर आप लोग व्हाट्सएप यूज़ करते हैं और व्हाट्सएप के अंदर अगर आप किसी के स्टेटस ओपन करो या फिर अपना ही स्टेटस ओपन करें तो आपको प्रॉब्लम आ रही है कि उसके अंदर साउंड आपको नहीं आ रहा है। ठीक है, उसके अंदर आपको साउंड बिल्कुल भी यहाँ पे सुनाई नहीं दे रहा। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरीके से आप इस तरह को ठीक कर सकते हो। बस जो मैं आपको सोल्यूशन बताऊँगा उन्हें आपको ध्यान से फॉलो करना होगा और आपकी जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। और आप लोग इजीली यहाँ पे आपकी जो स्टेटस है उसे यहाँ पे साउंड के साथ यहाँ पे देख पाओगे और सुन भी पाओगे। ठीक है, वीडियो को शुरू कर लेते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले आपसे छोटी रिक्वेस्ट है गाइस, अगर आप चैनल पहली बार विजिट कर रहे हो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करना मत भूलना। तो बिना किसी देर को शुरू कर लेते हैं। बात करते हैं सबसे पहले सोल्यूशन के बारे में। इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो अगर आप लोगों ने अपने आईफोन में यहाँ पे साइलेंट मोड लगा रखा है, ठीक है, तो आपको इसे हटा देना होगा। आपको अपने आईफोन को नॉर्मल रिंग मोड में ला देना होगा। ठीक है, देन आपको चेक करना आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी। अगर अभी भी नहीं होती तो यहाँ पे आपको एक और काम ये करना होगा। आपको गाइस यहाँ पे अगर आपने डू नॉट डिस्टर्ब यानी कि डीएनडी मोड लगा रखा है तो उसे आपको यहाँ पे बंद कर देना होगा। ठीक है, इससे भी यहाँ पे कई बार प्रॉब्लम आ जाती है तो आपको इसे यहाँ पे बंद कर देना होगा। बंद करने के यार आप देखिएगा आपकी जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। अगर अभी भी सॉल्व ना हो तो यहाँ पे आपको एक काम करना है, आपको यहाँ से बैक आना है, आपको जो अपना व्हाट्सएप ओपन करना है। व्हाट्सएप ओपन करने के बाद यहाँ से आपको यहाँ से ऐप स्टोर ओपन करना होगा बेसिकली, क्योंकि हमें अभी व्हाट्सएप को अपडेट करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम ऐप स्टोर ओपन करेंगे। यहाँ पे आपको व्हाट्सएप सर्च करना है। व्हाट्सएप सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको चेकआउट करना है। यहाँ पे अपडेट शो करा नहीं करा, अगर यहाँ पे अपडेट शो करे तो अपडेट कर लेना होगा। अपडेट करने के बाद भी आपकी जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। अगर अभी भी सॉल्व ना हो तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे अपने आईफोन को फोर्स रिस्टार्ट करना होगा। अब फोर्स रिस्टार्ट कैसे करते हैं बता देता हूँ। पहले तो आपको अपना वॉल्यूम अप बटन होता है एक बार प्रेस करना है, देन वॉल्यूम डाउन बटन प्रेस करना है। उसके बाद यहाँ पे अपने पावर बटन को दबा के रखना है जब तक यहाँ पे आपके सामने मतलब आपकी स्क्रीन खुद से बंद नहीं हो जाती। अब देखो यहाँ पे जैसे आप पावर बटन दबाओगे तो आपके सामने स्विच ऑफ वाला आएगा, लेकिन आपको वो कुछ नहीं करना, छेड़ना नहीं है। ठीक है, आपको उसे दबा के रखना पावर बटन को और यहाँ पे कुछ टाइम बाद यानी कि लगभग 20 सेकंड बाद आपका जो आईफोन है अपने बंद हो जाएगा। बंद होने के बाद वो चालू भी हो जाएगा। ठीक है, बेसिकली फोर्स रिस्टार्ट हो जाएगा। देन गाइस आप लोग देखिएगा आपकी जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी और आपकी जो व्हाट्सएप के अंदर साउंड नहीं आ रहा था वो भी यहाँ पे फिक्स हो जाएगा। अगर गाइस जेटिक वर्क ना करे तो एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं अपने व्हाट्सएप के स्टेटस में GIF लगा देते हैं। ठीक है, GIF में बेसिकली बताऊँ तो यहाँ पे साउंड नहीं होता GIF के अंदर। ठीक है, या फिर कुछ ऐसी वीडियो लगा देते हैं जिसके अंदर यहाँ पे पहले से साउंड नहीं होता। ठीक है, तो यहाँ पे गाइस ये चीज़ हो सकती है कि अगर आप जो स्टेटस देख रहे हो उस वो GIF हो या फिर गाइस उसके जो वीडियो अभी लगा के स्टेटस के अंदर उसके अंदर ही साउंड ना हो। ठीक है, तो यहाँ पे गाइस ये चीज़ हो सकती है, इस चीज़ का आपको चेकआउट करना होगा। और यहाँ पे गाइस हमारे पास एक एंड में सोल्यूशन बचता है कि आपको अपने व्हाट्सएप को डिलीट कर देना होगा। डिलीट करने के बाद आपको अपने ऐप स्टोर में जाके इसे जो है फिर से गाइस यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना होगा। पहले गाइस अपना चैट का बैकअप लेना मत भूलना, नहीं तो गाइस आपकी सब चैट यहाँ पे डिलीट हो जाएंगी। सो बस आपको यही काम करना होगा। आज के लिए मैं इतना था। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल।